और यो शोर देखें, ये किसी ना किसी को लेके जाएगा लग रहा है। चलो भाई चलो, ये निकला निकल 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 यहाँ से फिर उन्होंने उदम मचा के इस टाइम पे रखा हुआ है। ये देखें, ये सिंगो बिगड़ गया सब बिदक रहे स्कूटर भाई इस टाइम पे। खामोश है, देखो सब खामोश है। चलो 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 के पुरानी मंडी में इस वक्त मौजूद हूँ। यहाँ पे हमारे साथ दोस्त मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है आपके? कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? ये चांद बैल आपको नज़र आ रहा होगा, इसमें क्या रेट लगाए हैं इसके, बता दें ज़रा। 380 मांग रहा भैया। सॉरी 380। 380 जी हाँ माशाल्लाह। कितना मंडी में मौजूद है? इनके सींगों की खूबसूरती देखें कितनी।